टू अ ब्रांड न्यू वीडियो। आज मैं एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में आपसे बोलने के लिए आया हूँ। रिसेंटली एक रिपोर्ट आया बार्कलेस एनालिसिस के थ्रू, एप्पल अपने आईफोन 12 सीरीज में चार्जिंग अडेप्टर नहीं इंक्लूड करेगी। वेल, दिस इज़ रियली सैड टू नो बिकॉज वी नो दैट एप्पल इज़ वन ऑफ द ट्रेंड सेटर्स। जैसे कि एप्पल ने नोच इंट्रोड्यूस किया था, उसके बाद सभी एंड्रॉयड फ़ोन्स में नोच आना शुरू। माना कि वो वाइड अगली नोच हट के वाटर ड्रॉप लाइक नोच और पंच होल सेटअप जैसे न्यू इनोवेशंस आ गए हैं, लेकिन नोच का इनोवेशन एप्पल से ही शुरू हुआ था। 3.5 हेडफोन जैक, जिसके बारे में हमने कभी सोचा भी नहीं था कि वो रिमूव होगा स्मार्टफोन से या एक मोबाइल फ़ोन से, वो भी रिमूव हो गया। वो भी एप्पल ने शुरू किया था। चार्जिंग अडेप्टर रिमूव करने का प्लान सही है, और अगर वो वैसा ही आया आईफोन 12 सीरीज़ के साथ, देन आने वाले ज़माने में एंड्रॉयड फ़ोन्स और अदर कंपनीज भी वो चीज़ फॉलो करना शुरू करेगी। हाँ, माना कि इट विल हेल्प देम टू कट द कॉस्ट एंड हेल्प देम टू मेक मोर प्रॉफिट, बट एज अ पॉइंट ऑफ कंज्यूमर्स ये एक बहुत बड़ा अजीब सा ही सिचुएशन है, बिकॉज वी नीड टू परचेज स्मार्टफोन, देन आप उसके बाद उसका चार्ज अलग से लोगे। एनीवेज, अभी तक ये कंफर्म न्यूज़ आया नहीं है एप्पल की तरफ से। एक और रिपोर्ट आई कि वो ईयरपोर्ट्स भी बॉक्स के साथ नहीं देंगे। चलो वो ठीक है, ईयरफोन्स ना दे, ईयरपोर्ट ना दे, बट चार्जिंग अडेप्टर इज मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग एंड द स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरर्स मस्ट नीड टू इंक्लूड इन द पैकेज। लेट्स होप कि एप्पल ऐसा नहीं करेगा एट द टाइम ऑफ लॉन्च। आप लोग बताइए आपका थॉट्स इन द कमेंट सेक्शन बिलो, एंड स्टे ट्यून्ड विद अस फॉर मोर इंटरेस्टिंग न्यूज़ फ्रॉम द वर्ल्ड ऑफ टेक्नोलॉजी। चीयर्स।